वेलकम टू अंकिता's एवरीथिंग कॉर्नर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ फ्लिपकार्ट के काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स जो मैंने ऑर्डर किए थे और ये मुझे 2 इंस्टॉलमेंट्स में रिसीव हुए हैं। मींस कुछ प्रोडक्ट्स पहले आ गए थे, कुछ बाद में आए। सबसे पहले यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ लैक्मे के 9 to 5 कॉम्पैक्ट पाउडर की, येलो पाउडर। ये अब तक का मुझे बेस्ट कॉम्पैक्ट पाउडर लगता है और ये SPF के साथ आता है। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आपकी स्किन टोन डस्की है, फेयर है, कैसी भी स्किन टोन के लोग इसे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो कलर है वो ना तो वाइट है मीन्स फेयरनेस में जाता है और ना ही डार्क है, येलो कलर है, तो ये किसी भी स्किन पे सूट करता है। तो हम इसे अप्लाई करके देखते हैं। नेक्स्ट जो प्रोडक्ट जिसके बारे में मैं बात कर रही हूँ वो है मेबलिन न्यू यॉर्क का येलो आईलाइनर। इसका टिप जो है गाइस वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, इसलिए मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद है लाइनर। तो ये काफ़ी बोल्ड लुक देता है। अगर आप और अच्छा इफेक्ट चाहते हैं तो आप मेबलिन के ब्लैक कलर के काजल के साथ अप्लाई कीजिए, बहुत ही अच्छी लुक आएगी। तो अभी हम इसे अप्लाई करके देखते हैं। नेक्स्ट जो है हमारे पास मस्कारा है मेबलिन का और इजी वॉश है। जैसे हम मस्कारा बाय करते हैं तो हमारे जो आईलैशेस हैं उनको काफ़ी सारा प्रॉब्लम हो जाता है अगर मस्कारा जो है वो इजीली वॉश नहीं होता। तो इसका सबसे बेस्ट जो पार्ट लगता है ना मुझे वो यही लगता है कि इसका इजीली वॉश हो जाता है। तो इसे अप्लाई करके देखते हैं। See the difference. नेक्स्ट हमारे पास आती हैं आईलैशेस और ये रेड चेरी की आईलैशेस हैं, बिल्कुल भी मुझे पसंद नहीं आई। मैंने ये प्रोडक्ट जो था वो रिटर्न कर दिया था, लेकिन उसके बाद अगेन उन्होंने यही सेम आईलैशेस जो हैं वो भेज दिए हैं। मुझे थोड़ी सी ये आईलैशेस ड्रामेटिक लगी हैं, तो इसलिए मैंने इन्हें यूज़ नहीं किया। मेरी तरफ से ये प्रोडक्ट जो है वो रिजेक्टेड में जा रहा है। नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है हमारे पास वो है गाइस स्विस ब्यूटी का मेकअप फिक्सर और ये एलोवेरा और विटामिन ई के साथ आ रहा है। तो अभी मैंने इसे ट्राई नहीं किया है, मैंने फर्स्ट टाइम मंगवाया है। लेकिन हम मेकअप के ऊपर ट्राई करके देखेंगे, मीन्स जब मैं कंप्लीट मेकअप लुक करूँगी तब। तो क्वांटिटी वाइज काफ़ी अच्छा है और मैंने काफ़ी सारे यूट्यूबर्स को देखा है इसे यूज़ करते हुए, तो मैंने सोचा मैं भी मंगवा के देखती हूँ। अभी जस्ट कॉम्पैक्ट है, कॉम्पैक्ट के ऊपर ये कैसा काम करेगा आई डोंट नो। एक्चुअल बेस पे हम देखेंगे कि ये कैसा काम करता है। तो नेक्स्ट जो भी मेकअप वीडियो मैं शूट करूँगी उसमें मैं इसे यूज़ करूँगी। ये तो मेरा फेवरेट प्रोडक्ट है। ये आई थिंक मैंने 3rd और 4th टाइम मैंने मंगवाया है बायोटिक का। तो गाइस ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट है, ये मैं हाईली रेकमेंड करती हूँ।
आप भी यूज़ करके देखिए। ये पोर टाइटनिंग टोनर है। 30+ जब हो जाते हैं तो पोर्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा दिखने शुरू हो जाते हैं यहाँ पे। तो आई थिंक उस टाइम पे आप अगर जो टोनर है वो डेली बेसिस पे यूज़ करती हैं तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट देने वाला है आपकी स्किन टोन को। तो वैसे भी ये हिमालय वाटर्स के साथ आ रहा है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अब मैं मेकअप फिक्सर के ऊपर टोनर तो नहीं ट्राई कर सकती, तो नेक्स्ट वीडियो में हम ट्राई करेंगे इसे। नेक्स्ट गाइस मेरे पास आ रही है हुडा ब्यूटी की लिक्विड लिपस्टिक। आई नो ये लिपस्टिक जो है वो नकली है, दैट मीन्स ड्यूप है, ओरिजिनल लिपस्टिक नहीं है, लेकिन इसका शेड जो है वो बहुत ज़्यादा प्यारा है और हम ये नहीं कह सकते बहुत गंदा है। वो जो 80-90 रुपीज़ में मिलती है ना लिपस्टिक्स हुडा ब्यूटी की नकल, वो अच्छी नहीं होती, लेकिन इसको मैंने 250 में बाय किया है। इसका टेक्सचर जो है वो काफ़ी क्रीमी है। यू कैन सी द कलर, वेरी प्रिटी पिंक कलर, बहुत ही अच्छा कलर है इसका। सो मुझे ये काफ़ी हद तक पसंद आया शेड। नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है गाइस वो है एक स्क्रब। मैं उसे फेस पे लगाना रेकमेंड नहीं करूंगी जिनकी सेंसिटिव स्किन टोन है। जैसे मेरी जो स्किन टोन है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, तो मैं इसे फेस पे बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करती हूँ। हाँ, बॉडी के लिए आप अगर वीक में फुल ऑन बॉडी स्क्रब करते हो अपना बाथ से पहले, तो बेस्ट प्रोडक्ट है। आपकी स्किन जो है इतनी ज़्यादा स्मूथ हो जाती है, बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाती है। वेट मैं दिखाती हूँ, काफ़ी दूर पड़ा है वो। ये है गाइस एप्रिकॉट एक्सफोलिएटिंग फेस स्क्रब। ये गैम्बेल का है, बायोकेयर का, और स्पेशली बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया प्रोडक्ट है ये। अगर आपकी जो बॉडी है डेड स्किन है तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन है आपके पास बॉडी स्क्रबिंग के लिए, नॉट फॉर फेस स्क्रबिंग, क्योंकि इसमें जो पार्टिकल्स है ना वो कुछ ज़्यादा ही हार्श हैं, और अगर आप काफ़ी अच्छा मसाज करोगे स्क्रबिंग के टाइम पे फेस पे तो आपका फेस जो है ना वो रेड हो जाएगा, लेकिन बॉडी के लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। नेक्स्ट है मेरे पास दो ऐसे प्रोडक्ट्स जो स्पेशली मैंने हेयर के लिए मंगवाए हैं। एक है वेगा का 3-in-1 हेयर स्टाइलर, एंड नेक्स्ट जो है वो है ड्रायर वेगा का, सेम ब्रांड का। तो जो दोनों वेगा 3-in-1 स्टाइलर, इसमें आपको स्ट्रेटनर मिल रहा है, कलर मिल रहा है और क्रिम्पर मिल रहा है। चलो ओपन करते हैं। ये दिस इज द प्रोडक्ट। काफी अच्छा कलर है ना इसका। तो यहाँ पे आपको मिल रहा है बटन जिससे ये ओपन हो जाता है। ये बिल्कुल ट्रे में कोटिंग करी हुई है, आपके बाल जो है वो जलेंगे नहीं इससे। अभी हम इससे आपके बाल जो है वो स्ट्रेट हो जाएंगे। तो अभी इसको बंद करेंगे हम, और नेक्स्ट जो ऑप्शन है उसे ओपन करेंगे। ये है आपका क्रिम्पर। यहाँ से आपके बाल जो है वो क्रिम्प हो जाएंगे। सी, और ये है कर्लर। यहाँ से आपके बाल जो है वो कर्ल हो जाएंगे। और यहाँ पे ऑन और ऑफ का बटन है। और ये जो वायर है ये 360 व्हील रोटेटिंग वायर है। मीन्स हमें होता है ना ऐसे ही ऐसे होती हैं वायर्स, तो वो बहुत जल्दी टूट जाती हैं। जिस भी साइड पे आप रोटेट करना चाहते हो आप कर सकते हो। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये पूरी चीज जो है ना वो हॉट हो जाती है, गर्म। आपका हाथ लग गया तो जल जाएगा। आपको इसे यहाँ से इसकी टिप से पकड़ना है। जैसे आप कर्ल कर रहे हो बालों को तो भी आप यहाँ से पकड़ोगे, और अगर आप बाल स्ट्रेट कर रहे हो तो भी आप यहाँ से पकड़ के ऐसे इसे स्ट्रेट कर सकते हो। इसका कंप्लीट रिव्यू मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करूँगी। इसके साथ भी गाइस आपको गारंटी मिल रही है, 2 इयर्स की गारंटी मिल रही है,
और जो हेयर ड्रायर है वेगा का, उसके साथ भी आपको 2 इयर्स की गारंटी मिल रही है। और मैं इसके साथ बाय किया था एक मैरून कलर का वेलवेट लहंगा, जिसका मैं रिव्यू ऑलरेडी कर चुकी हूँ। आप जाके मेरे चैनल पे चेक कर सकते हैं। फ्लिपकार्ट वेलवेट लहंगे के तौर पे बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लहंगा है, और जल्दी से स्टिच हो जाए तो उसके साथ भी एक मेकअप वीडियो ज़रूर करेंगे। यस, तो ये है वेगा का गैलेक्सी हेयर ड्रायर। और गाइस ये बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा ड्रायर है। अगर आप अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्रायर नहीं करते हो, क्योंकि आपको ये टेंशन है कि आपके बाल जो हैं वो डैमेज हो जाएंगे, तो ये बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि इसमें कूलिंग और हॉट दोनों का ऑप्शन आता है। इसमें आप कूल जो ऑप्शन आता है उससे आप अपने बालों को सुखा सकते हो, और अगर आप ब्लो ड्राई करना चाहते हो तो आप हॉट वाला ऑप्शन जो है वो चूज कर सकते हो। यस, इसको आप उतार भी सकते हो, और इससे आप ब्लो ड्राई करना चाहे हो तो वो भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको 3 ऑप्शंस मिल रही हैं, ऑन ऑफ। ये आपका कूल का होएगा, और इसके बाद आपका हॉट का आएगा। तो इसमें भी जो वायर है काफ़ी अच्छी क्वालिटी की वायर है, और आप इससे भी परचेज करना चाहो तो कर सकते हो। इसको मैं हाईली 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 रेकमेंड करती हूँ इस प्रोडक्ट को, क्योंकि ये मुझे हेयर स्टाइलर से भी ज़्यादा अच्छा लगा। हेयर स्टाइलर में मुझे उसकी मेन जो रोल्स हैं वो बहुत ज़्यादा हॉट हो जाती हैं, उसकी प्रॉब्लम लगी मुझे। लेकिन ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आप कोई अच्छा हेयर ड्रायर चाहते हो तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। और गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कीजिए। आप वीडियो देखते हो, देख के छोड़ देते हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो हमें बड़ा ही अजीब फील होता है यार। हमने मेहनत करी, इतने सारे प्रोडक्ट जो थे वो ऑनलाइन बाय करे आपको शो करने के लिए, लेकिन आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया। तो प्लीज़ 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 एक सब्सक्राइब से आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा, और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें पैसे भी नहीं लगेंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। बाय।